नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे खर्राटे के बारे में। जो महिलाएं अपने पति के खर्राटे से परेशान हैं, खर्राटे को लेकर एक दो बातें जरूर हो जाती हैं कभी का, और उस खर्राटे के कारण अच्छे से नींद न ले पाना, तो उसको ठीक करने के लिए स्नो फ्री ड्राप 15 बूंद आधे कप पानी के साथ सुबह दोपहर शाम 3 टाइम दें। और दूसरा एक और, जो नींद में कभी कभी बड़बड़ाते हैं तो उसको ठीक करने के लिए इश्रामोनियम 30 4 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 टाइम दें। इससे बड़बड़ाना और खर्राटे हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। धन्यवाद।